नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस YouTube चैनल मेडिसिन न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में, जिसका नाम है टोरेक्स SF। टोरेक्स SF शुगर फ्री सिरप है। यह बहुत ही बेहतरीन सिरप है, बहुत ही फेमस सिरप है अपने गुणों के कारण। आइए दोस्तों, बात करते हैं इसके होने वाले बेनिफिट, लाभ के बारे में। बहुत सारे लोगों को बदलते मौसम की वजह से खांसी की समस्या होना, सांस की समस्या होना, सांस लेने में कठिनाई होना, कफ, बलगम, कोल्ड, स्नीजिंग कफ, चेस्ट कंजक्शन, गले में इन्फेक्शन हो जाना, गले में खराश होना, इन सारी समस्याओं में आप लोग इस मेडिसिन का, इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये शुगर फ्री मेडिसिन है जिसका इस्तेमाल डायबिटीज़ यानी शुगर के रोगी भी कर सकते हैं। टोरेक्स SF एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। ये चेस्ट कंजक्शन को दूर करती है और आपकी खांसी में बहुत ही जल्दी आपको राहत देती है। अब हम बात करेंगे इसके अंदर पड़े हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड के साथ पड़ा हुआ है 30 मिलीग्राम में, लोराटाडिन पड़ा हुआ है 5 मिलीग्राम में, गोइफेंशन पड़ा हुआ है 50 मिलीग्राम में। ये तीनों मिलकर फ्लेवर्ड बेस में आपको सिरप मिलता है। कलर की बात करें तो टेट्राजिन सप्रा कलर आता है इसका। अब बात करेंगे इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल एडल्ट्स के लिए 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम गुनगुने पानी के साथ इसका यूज़ किया जा सकता है। बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। तो 90 रुपीज़ में आपको ये सिरप कहीं से भी मिल जाएगा, कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। दोस्तों, बात करेंगे इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर आप लोग इस सिरप का बहुत ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते हैं तो नोशिया, एसिडिटी, एब्डोमिनल पेन, शरीर पर लाल निशान होना, ये सारी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। अगर ये सारी समस्याओं में से कोई भी समस्या दिखे तो तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।